अस्सलाम वालेकुम क्लास, कैसे हैं आप सब? एज यू नो दैट ड्यू टू लॉकडाउन द क्लास विल कंडक्ट ऑनलाइन, सो लेट्स स्टार्ट द लेक्चर. टुडे वी विल सॉल्व एक्सरसाइज नंबर 4, चैप्टर नंबर 4. द पेज नंबर ऑफ बुक इज 96. सो लेट्स स्टार्ट द लेक्चर. चूज द करेक्ट ऑप्शंस. विच ऑफ द फॉलोइंग डजंट इंक्लूड द टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर पायरेसी? सॉफ्ट लिफ्टिंग, liability, client server overuse or online piracy. The answer is liability. The other options are included in software piracy. Number 2 is, which of the following is not a cyber crime? Number 1, hacking. Number 2, phishing crime. Number 3, identity theft. Number 4, decryption. So the answer is decryption. Decryption is due to because phishing crime, identity theft, hacking, cyber crime हैं. लेकिन decryption क्या है? Encoded data को जब हम दोबारा उसकी original form में लाते हैं तो वो decryption है. So this is not included in cyber crime. Question number 3 is, which of the following is not the characteristics of phishing email? Official data breach notification, yes this is. Email account update, this is included in phishing email. Number 3, IT reminder, this is also. Number 4, similar domain of actual website, this is not included in phishing email. So answer is 4. Question number 4 is, which of the following is not characteristics of phishing website? Phishing website की characteristics में कौन सी नहीं option आती? Number 1 is similar domain of actual website, using of forms to collect visitors, actual link to web content, email account update. The upper 3 options are included, but the 4th one is not included in phishing website. So the answer is 4. Question number 5 is, which of the following is not a characteristics of good password? गुड पासवर्ड लिखते टाइम उसकी करेक्टरिस्टिक्स क्या नहीं है? नंबर 1 इज 8 करेक्टर लॉन्ग, 8 करेक्टर लॉन्ग होना चाहिए. नंबर 2, डजंट कॉन्टेन यूजर नेम, ओके. नंबर 3, कॉन्टेन्स अपर केस लेटर, येस वी यूज अपर केस लेटर्स. नंबर 4, पासवर्ड इज योर नेम ओनली, नो. पासवर्ड कुछ भी हो सकता है, इट कैन बी अपर केस, इट कैन बी लोअर केस, इट कैन बी एनी स्पेशल करेक्टर. सो we will move to fill in the blanks. The filling the blanks number 1 is, making illegal copies of software is called software piracy. Software ki illegal copy banane ko software piracy kehte hain. Number 2, dash is a general term for any type of information processing that can be represented mathematically. किसी भी इंफॉर्मेशन की प्रोसेसिंग को हम क्या कहते हैं? कंप्यूटेशन. नंबर 3, फिल इन द ब्लैंक्स इज, डैश इज द प्रोसेस ऑफ इनकोडिंग डाटा. इनकोडिंग डाटा, डाटा को इनकोड करने के लिए क्या होता है? इंक्रिप्शन इज द प्रोसेस. इंक्रिप्शन इज द प्रोसेस ऑफ इनकोडिंग डाटा. Number 4 is, when a key has less number of characters than the text to encrypt, then repeating letters of the key is called. जब हमारे पास encrypt करने के लिए letters कम हो जाते हैं किसी character, किसी word के, तो हम उसको पूरा करने के लिए जब repeat करते हैं letters को, तो what is that called? Interim. Interim cipher text. Interim cipher text. Number 5 is, dash is a cyber attack to make machine or network resource unavailable for a user. ऐसा कौन सा cyber attack है जिसके through जो machine और network resource है वो user use नहीं कर पाता? That is denial of service. Denial of service. क्लास, डिनाइल ऑफ सर्विस इज अ साइबर अटैक टू मेक मशीन और नेटवर्क रिसोर्स अनअवेलेबल फॉर अ यूजर. आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन. नंबर 1 इज, डिफाइन साइबर टेक्स्ट. यू हैव, यू ऑल हैव नोट्स, सो ओपन योर नोट्स.
Notes, page number 89. So let's start answering the questions. Number one is define ciphertext. Encoding means conversion of the data to an unreadable format, which is called ciphertext. When we encode a data, जब हम किसी data को encode करते हैं किसी ऐसे unreadable format में लिखते हैं जो किसी को समझ ना आ पा रहा हो और वो एक secret message हो जो कि कोई unknown बंदा या कोई unrelated बंदा ना पढ़ सके, that text is called cipher text. Number question number two is why do we need an installation key whereas a software can be protected with a password. अगर हमारे software के अंदर password लगता है और उससे भी protect हो सकता है तो हमें installation key की क्या जरूरत है? Answer is need an installation key. Some software companies sell software with confidential text called the key of that software. कुछ जो companies हैं ना confidential text यानी कुछ secret text देती हैं as a key user को देती हैं जो कि उस software को protect करता है. This key is provided to only those people who it is by students BUY. So who buy that software? कंपनी सिर्फ उन लोगों को ये की प्रोवाइड करती है जो इस सॉफ्टवेयर को बाय करते हैं लीगली. इन दिस वे इलीगल कॉपीज आर स्टॉप टू बी इंस्टॉल्ड विदाउट इंस्टॉलेशन की दैट इलीगल कॉपी डिस्ट्रीब्यूशन और यूजेज ऑफ सॉफ्टवेयर कैन बी स्टॉप. इस की के थ्रू जब सॉफ्टवेयर की के थ्रू इंस्टॉल होता है इसकी वजह से जो इलीगल इंस्टॉलेशन ऑफ सॉफ्टवेयर है वो रुक जाती है. क्वेश्चन नंबर थ्री डिफाइन डिनाइल ऑफ सर्विस DOS. इन कंप्यूटिंग एंड डिनाइल ऑफ सर्विस टैग DOS टैग इज अ साइबर टैग टू मेक अ मशीन और नेटवर्क रिसोर्स अनअवेलेबल. इट मीन्स अ सर्विस इज डिनाइड. अब इसका मतलब है कि डिनाइल ऑफ सर्विस, डिनाइल मतलब यानी आपको कि वो चीज़ नहीं मिल रही, सर्विस आपको नहीं मिल रही. तो साइबर अटैक ऐसा साइबर अटैक है कंप्यूटर पे ऐसा अटैक होता है जिसके थ्रू जब आप किसी वेबसाइट पे जाते हैं तो आप उसको यूज़ नहीं कर पाते क्योंकि पीछे उसके पीछे कुछ अटैक होता है, कुछ साइबर अटैक होता है जो कि आपकी एग्जीक्यूशन को स्लो कर देता है या आप उसको यूज़ ही नहीं कर पाते उस मशीन को. क्वेश्चन नंबर फोर इज गिव अ रिसोर्स टू ऐड कैप्चा ऑन वेबसाइट्स. रीजन टू ऐड कैप्चा, ऐड कैप्चा आर ट्विस्टेड वर्ड्स. ट्विस्टेड वर्ड यानी कुछ ऐसे वर्ड्स होंगे जो कि घुमा फिरा के लिखे जाते हैं, विच एनेबल और ब्लॉक एंट्रीज इन टू वेबसाइट, जो कि वेबसाइट में कुछ एंट्रीज को आने से, अननोन एंट्रीज को आने से रोकते हैं. वैन यू वॉन्ट टू पोस्ट एन ऐड और विश टू कमेंट ऑन ब्लॉग पोस्ट यू मस्ट हैव ऑन काउंटर डा कैप्चा. जब भी आप कभी ब्लॉग लिखना चाहते हैं या कहीं कमेंट करना चाहते हैं तो इस तरह की वेबसाइट्स पे आपको सबसे पहले कैप्चा का सामना करना पड़ता है. कैप्चा इज जस्ट लाइक अ गेट कीपर कंट्रोलिंग यानी जो पहले चेक करता है क्या ये जो शख्स है ये नोन भी है या लीगली यूज़ भी कर रहा है चीज़ को या नहीं, या ये इंसान है या नहीं. योर एंट्री एंड जजिंग वेदर यू आर अ ह्यूमन और अ स्पैमिंग मशीन, ठीक है, वो चेक करता है कि क्या आप कोई रोबोट हो, आप ह्यूमन हो या आप कोई इलीगल टर्म्स के साथ आप मशीन को यूज कर रहे हो. पेज नंबर 90, क्वेश्चन नंबर 5, व्हाट इज पेटेंट एंड व्हाई डू वी नीड टू रजिस्टर इट. व्हाट इज पेटेंट? पेटेंट इज वे टू प्रोटेक्ट एन आइडिया. इट गिव्स यू द राइट टू एक्सक्लूड अदर्स फ्रॉम मेकिंग और सेलिंग एन इन्वेंशन यूजिंग योर आइडिया. पेटेंट आपका डेटा या आपके आइडिया को प्रोटेक्ट करने के लिए है. जैसा कि अगर आपका कोई आइडिया है और आप चाहते हो कि कोई आपका वो आइडिया ना ले तो आप पेटेंट यूज़ करते हो. वी नीड टू रजिस्टर इट सो दैट इट वुड नॉट बी मिसयूज एंड द ओनर विल अटेन इट्स फुल राइट. पेटेंट एक ऐसी चीज़ है कि या तो आप यानी यूज़ ना करो किसी का आइडिया, और अगर यूज़ करो तो उसके मुतबादिल उसके बदले में उसको या कोई आप अमाउंट पे करो या उसकी परमिशन लो. वी नीड टू रजिस्टर इट सो दैट इट वुड नॉट बी मिसयूज, ताकि उसका कोई मिसयूज ना हो सके. ओके क्लास, आई होप सो यू ऑल अंडरस्टैंड द एक्सरसाइज. सो यू हैव नोट्स, ऑल यू हैव नोट्स, सो ट्राई टू लर्न इट बाय योर हार्ट एंड इट इज़ वेरी यूजफुल इंफॉर्मेशन. Okay, this is the lecture for today. We will meet in next lecture. So, for now, Allah Hafiz, take care.
कीप काम एंड स्टे होम स्टे सेफ। अल्लाह हाफिज़।